फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो पर मैं बताऊंगा कैसे सारे यूट्यूबर कैसे साउंड इफेक्ट कहां से लाते हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो आप भी अगर यूट्यूब पर वीडियो बनाते हो तो आपको भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट का ज़रूरत होगा। तो ये साउंड इफेक्ट हम कहां से ला सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। फ्री में हम कहां से डाउनलोड कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो आपको वीडियो को शुरू से एंड तक देखना है ताकि आपको सब कुछ समझ में आए। तो चलिए मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर समझाता हूँ कहाँ से हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए आपको क्रोम एप्लीकेशन पर चले जाना है। क्रोम एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है माई इंस्टेंस सर्च कर देना है आपको। उसके बाद यहाँ पर पहला लिंक पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको क्लिक करने से ये साउंड होगा। चिकन जॉकी। यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। यहाँ पर आपको सर्च भी कर सकते हो आप। आई होप आप लोग समझ चुके होंगे कि कैसे हम साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक शेयर, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि जब भी मैं ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाऊंगा तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए टेक केयर।